हेलो फ्रेंड्स, आई एम जस अरोड़ा। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है बहुत बड़ा, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। मैं इसमें कोई आपको वैसा वीडियो नहीं बना के दिखा रही हूँ जैसे और सब दिखाते हैं कि ये सब मतलब बना के मतलब प्रैक्टिकल करके सब कुछ, मगर मैं आपसे सच में बता रही हूँ ये मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। जिसको भी कफ खांसी लगी हो उसके लिए ये समझ लीजिए रामबाण इलाज है। आप कुछ नहीं करिए, मैंने खुद ये अपने घर में पहले किया है तो मैं आज ये शेयर कर रही हूँ। हो सके मैं खुद चाहती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये वीडियो देखें और इसको फॉलो करें, तो खुद आपको पता चलेगा कि मैंने आपको ये कितना बढ़िया नुस्खा घरेलू इलाज बताया है। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, ये इसमें आपकी मर्ज़ी है, आप करना चाहते हैं तो करें वरना कोई बात नहीं। जब आपको अच्छा लगे तब आप ये इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब मैं आती हूँ, आपको बताती हूँ कि क्या कहते हैं आपको क्या करना है। मोटी इलायची आप ले लीजिए, कम से कम 20 मोटी इलायची हो और 10 लौंग हो। उसको अच्छे से तवे पे भून लीजिए एक एक करके। मोटी इलायची ऐसे भूनिएगा कि उसमें हल्की हल्की आग लगनी शुरू हो जाए, धुआं उड़े, बिल्कुल कोयले की तरह भून लीजिए। फिर इसी तरह लौंग को भून लीजिए। बस 10 मिनट ठंडा करने के बाद इसे अच्छे से पीस लीजिए। उसके बाद आप जिस व्यक्ति को खांसी लगी हो या कफ हो उसे थोड़ी सी मतलब शहद में मिला के चटनी के तौर पे दीजिए और साथ में गुनगुना पानी जो चाय की तरह पीने वाला हो, सिप सिप करके। आप खुद कहेंगे कि ये मैंने आपको कौन सा रामबाण इलाज बताया है। मैं खुद इसको कर चुकी हूँ और मैंने खुद अपने घर में ये प्रयोग किया है। ये मैंने किसी से जाना है तो मैं ये शेयर कर रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि हर घर में सब लोग निरोग रहें और हमेशा हमेशा स्वस्थ रहें। आपकी जस अरोड़ा। नमस्कार।